हाय वेलकम टू व्हाट आई ईट इन अ डे एपिसोड 5। तो आज के दिन मॉर्निंग में हमने ऑर्डर किया था दही वड़ा, आलू दम, चाकुली, मटर की सब्ज़ी। उसके बाद लंच में हमने सोया पुलाव, एग और रायता खाया था। बहुत ही टेस्टी था, बहुत जल्दी बन जाता है वर्किंग डेज़ में, तो एकदम ही बेस्ट ऑप्शन रहता है। उसके बाद इवनिंग में हमने थोड़ी सी चाय पी थी। उसके बाद डिनर में मैंने अपने हस्बैंड से ये पूछा हमारे कि क्या बनिଛି खाना है, प्याज ଚୁଡ଼ା पराठा ଘସା या दालमा। ପିଆଜ तो उसने बोला ପରାଠା दालमा। एंड तो हमने ଡାଲମା। दोनों बना लिया और फिर उसने उसके साथ चूड़ा घसा बनाया था, जिसको चूड़ा को पीस के उसमें गुड़ और थोड़ी सी चीनी और कुछ मसाले डालते हैं। वो भी बहुत टेस्टी लगा।